हे गाइस व्हाट्सअप नमस्ते सत श्री अकाल आदाब सलाम वालेकुम, बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार नए फ्रेश एपिसोड में। उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़िया से होंगे, जबरदस्त अपनी मनचाही जिंदगी अच्छे से गुजार रहे होंगे। जो लोग आज पहली बार दिख रहे हैं इस चैनल को, सो मेरा नाम है कौशल और आप अभी है गोरखा रिएक्शन चैनल की यूट्यूब पेज पे। सो प्लीज जाके सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और बाकी सारे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इंस्टाग्राम फेसबुक और सारी वीडियो की भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। सो वहाँ पे जाके आप जो कुछ भी पूछना है वहाँ पे जाके पूछ सकते हो और वीडियो के लिंक भेजना है तो वहाँ पे भी भेज सकते हो और वहाँ पे भी मैं एक्टिव रहता हूँ। सो चलिए आज की टाइटल के ऊपर जाते हैं। सो टाइटल है द वेरी फर्स्ट स्मार्ट सिटी ऑफ बांग्लादेश। सो ज़्यादातर हम लोग बांग्लादेश की वीडियो बनाते हैं क्योंकि वहाँ के लोगों ने बहुत ही प्यार भी दिया है और वीडियो के लिंक बहुत सारे लोगों ने भेजा है। सो उसको मैं ख़त्म कर रहा हूँ एक बाय एक करके। कुछ कुछ वीडियो हम लोग को नहीं मिल रहा है क्योंकि YouTube से हटा दिया गया है और बाकी जितना भी वीडियो मैं नहीं कर रहा हूँ इसका मतलब ये है कि या तो पीछे के लिए रखा है मैंने या और दूसरा रीज़न है कि कॉपीराइट स्ट्राइक आ चुका है हमारे चैनल पे। सो इसकी वजह से मैं वो नहीं कर पा रहा हूँ। सो अभी 90 डेज ही मैं कर सकता हूँ। सो इसकी वजह से मैंने उसको भी होल्ड पे रखा है। सो चलिए देखते हैं क्या चीज़ें इसमें वेरी फर्स्ट स्मार्ट सिटी बन रहा है। सो क्या क्या चीज़ें इसके अंदर क्या क्या नई टेक्नोलॉजी यूज़ किया है और किस हिसाब से बन रहा है, कितना बजट है, क्या चीज़ है, तो देखते हैं। और हमेशा ही तरह बातें भी तो करते हैं। सो काउंट ऑन करते हैं 3 2 1 स्टार्ट। আপনারা হয়তো অনেকেই জানেন যে ঢাকাকে বলা হয় মসজিদের শহর। প্রায় 6000-এরও বেশি মসজিদ রয়েছে এই শহরে, যেটা পৃথিবীর অন্য যে কোনো শহরের তুলনায় অনেক বেশি। কিন্তু ইন্টারেস্টিং বিষয় হচ্ছে ধারণা করা হয় যে এই মসজিদের শহরের নামকরণ করা হয়েছে একটা মন্দিরের নাম থেকে। অর্থাৎ অনেকেরই ধারণা ঢাকেশ্বরী মন্দির থেকেই ঢাকা নামটি এসেছে। বর্তমানে ঢাকা হচ্ছে সারা পৃথিবীর মধ্যে পঞ্চম এবং সাউথ এশিয়ার মধ্যে ফাস্টেস্ট গ্রোয়িং মেগা সিটি। সারা দেশ থেকে মানুষ এই শহরে আসে কাজের খোঁজে, নিজের ভাগ্যের পরিবর্তন করানোর জন্য। এ কারণে ঢাকা পরিণত হয়েছে পৃথিবীর অন্যতম একটা অধিক ঘনবসতিপূর্ণ শহরে, যার ফলে এটি দিন দিন বসবাসের অযোগ্য থেকে অযোগ্যতর হয়ে উঠছে। তাই ঢাকার উপর চাপ কমানোর জন্য অনেক আগে থেকেই ঢাকার পাশে একটা স্যাটেলাইট টাউন তৈরির পরিকল্পনা ছিল, যেই প্রজেক্টের বর্তমান নাম পূর্বাচল নিউ টাউন। প্রায় 6150 একরের উপর এই পরিকল্পিত সিটি তৈরি করা হবে আর এটাই হবে বাংলাদেশের সর্বপ্রথম স্মার্ট সিটি। এই ভিডিওতে সেই স্মার্ট সিটি সম্পর্কেই আমি আপনাদের কিছু ধারণা দেওয়ার চেষ্টা করব। আসলে এই সিটি কোনো একটা এই ভিডিও কি লিংক আপকো এই চ্যানেল নিচে ডেসক্রিপশন মে আপকো মিল জায়েগা, প্লিজ জাগে চেক ইন করিয়ে বহুত আচ্ছা আচ্ছা অ্যামেজিং ফ্যাক্টস ভিডিও বানা দে। এগুলো অনুমোদিত আর কিছু প্রকল্প এখনো প্রস্তাবিত। তো চলুন যাওয়া যাক ভবিষ্যতে সেই স্মার্ট সিটিতে। সেখানে যেতে হলে শুরুতেই আসবে পূর্বাচল 300 ফিট রোড। বলা হচ্ছে এটাই হবে বাংলাদেশের সবচেয়ে আধুনিক এক্সপ্রেসওয়ে। 6 থেকে 8 লেনের এই সড়কের মাধ্যমেই মূলত আপনি ঢাকা থেকে এই শহরে প্রবেশ করবেন। আর এই এক্সপ্রেসওয়ের সবচাইতে সুন্দর বিষয়টা হচ্ছে এর দুই পাশে 100 ফিট প্রশস্তের লেক থাকবে। মেট্রো রেলের জন্য থাকবে এলিভেটেড এক্সপ্রেসওয়ে। এই প্রজেক্টের কাজ ইতিমধ্যেই অনেকটা শেষ হয়েছে, আবার অনেক কাজ বাকিও আছে। প্রপোজড অ্যানিমেশন ভিডিওটা দেখলেই বুঝতে পারবেন যে প্রজেক্টটা কত বড় এবং আর কত কাজ বাকি আছে। এরপরেরটাতে যাওয়া যাক। আপনাদের আগেই বলেছি যে এই শহরটা হচ্ছে অনেকগুলো মেগা প্রজেক্টের সমন্বয়। এটারই একটা অংশ হচ্ছে SICS বা শেখ হাসিনা ইন্টারন্যাশনাল ক্রিকেট স্টেডিয়াম। এটার ডিজাইন, স্থান নির্ধারণ সবই শেষ, কাজ বলতে গেলে অলরেডি শুরু হয়েছে। আর 2023 সালের মধ্যে এটা নির্মাণ কাজ শেষ করার লক্ষ্য নির্ধারণ করেছে BCB। এই স্টেডিয়ামের সবচেয়ে ইন্টারেস্টিং বিষয় হচ্ছে এটা হবে ক্রিকেট বিশ্বের সবচেয়ে ব্যয়বহুল স্টেডিয়াম। ভারতের নিউ সর্দার প্যাটেল ক্রিকেট স্টেডিয়াম, যেটা ভবিষ্যতে সবচেয়ে বেশি দর্শক ধারণ ক্ষমতার স্টেডিয়াম হতে যাচ্ছে, সেই স্টেডিয়ামে তৈরির খরচ 100 অথবা বাড়িয়ে বললে $110 মিলিয়ন। বলা হচ্ছে যার দর্শক ধারণ ক্ষমতা হবে 110,000। অপরদিকে SICS এর দর্শক ধারণ ক্ষমতা হবে 50,000+, সর্বোচ্চ 70,000 অথবা 80,000। কিন্তু এটা নির্মাণ ব্যয় ধরা হয়েছে $140 মিলিয়ন, অর্থাৎ নিউ সর্দার প্যাটেল ক্রিকেট স্টেডিয়ামের চেয়ে প্রায় 30 মিলিয়ন বেশি। তার কারণ এই স্টেডিয়ামের স্ট্রাকচার। সচরাচর ক্রিকেট স্টেডিয়ামগুলোই এ ধরনের স্ট্রাকচার দেখা যায়। আরেকটা জিনিস বলে রাখি, আপনারা যদি উইকিপিডিয়ায় মেলবোর্ন ক্রিকেট গ্রাউন্ডের কনস্ট্রাকশন কস্ট দেখেন তাহলে দেখবেন সেখানে লেখা আছে $150 মিলিয়ন, কারণ এখানে স্টেডিয়ামের সংস্কারের খরচও ধরা হয়েছে।
আর 1853 সাল থেকে এখন পর্যন্ত অসংখ্যবার এই স্টেডিয়ামের সংস্কারের কাজ করা হয়েছে। আচ্ছা, এখন আসা যাক এই সিটির মেইন প্রজেক্টে, সেটা হচ্ছে ঢাকা কনভেনশন সেন্টার। তো রাজুক এই প্রকল্পের জন্য 100 একরের জমি নির্ধারণ করে রেখেছে, যেখানে আপাতত 27টা স্কাইস্ক্রাইপার তৈরির পরিকল্পনা নেওয়া হয়েছে। তো স্কাইস্ক্রাইপার কাকে বলে? 150 মিটারের বেশি উচ্চতা বিশিষ্ট যে কোনো টাওয়ার বা বিল্ডিংকে স্কাইস্ক্রাইপার বলে। আর বর্তমানে বাংলাদেশের একমাত্র স্কাইস্ক্রাইপার হচ্ছে সিটি সেন্টার। আরও একটা আসতেছে 160 মিটার উচ্চতার, সেটা আন্ডার কনস্ট্রাকশন। তো এই যে 27টা স্কাইস্ক্রাইপার তৈরির পরিকল্পনা নেওয়া হয়েছে, তার মধ্যে একটা হচ্ছে লিবার্টি টাওয়ার, বা অনেকে জানেন আইকনিক টাওয়ার নামে। বলে রাখি এটা কিন্তু এটার অফিসিয়াল নাম না, এটা জাস্ট একটা প্রপোজড নেম কাজিমা কর্পোরেশনের পক্ষ থেকে। আর এটার উচ্চতা হবে কমসে কম 650 অথবা সর্বোচ্চ 734 মিটার, অর্থাৎ 100 থেকে 142 তলা। এটা মাটির উপর নির্ভর করতেছে। আর এই দুইটার যে কোনো একটা উচ্চতা পাইলেই এই টাওয়ারটা হবে দক্ষিণ এশিয়ার সবচেয়ে উঁচু টাওয়ার। কারণ ভারতে একটা টাওয়ার আন্ডার কনস্ট্রাকশন রয়েছে, সেটা 361 মিটার হবে, এর মানে 90 তলা। আর এই প্রকল্পের লেটেস্ট আপডেট হচ্ছে, আপনারা জানেন কিছুদিন আগে রাজুক জাপানের কাজিমা কর্পোরেশনকে এর কনস্ট্রাকশনের কাজের পুরোপুরি দায়িত্ব দিয়ে দিয়েছে। আর বর্তমানে লেক খনন এবং মাটি পরীক্ষণের কাজ চলতেছে, যেটা আমি আপনাদের কিছুক্ষণ আগে বললাম। এছাড়া শুধু এই লিবার্টি টাওয়ারের কনস্ট্রাকশন কস্ট ধরা হয়েছে 1.2 USD, আর পুরো সিটি তৈরিতে খরচ পড়বে 17 বিলিয়ন US ডলার। বলে রাখি এটা কিন্তু শুধু এই 100 একরের প্রজেক্টের জন্যই, অর্থাৎ পদ্মা সেতুর পর এটাই হবে বাংলাদেশের সবচেয়ে ব্যয়বহুল প্রজেক্ট। এছাড়া এই পূর্বাচল নিউ টাউনে অসংখ্য পরিকল্পিত ছোটখাটো সিটি থাকবে, আর অনেক ছোটখাটো নিরবিচ্ছিন্ন প্রজেক্ট থাকবে, অনেক প্রকল্প সংযুক্ত হবে। আর ধারণা করা হয় এই সমস্ত প্রজেক্টের কাজ 2030 সালের মধ্যে আরামসে শেষ হয়ে যাবে। তো এতটুকুই, যেতে যেতে ঈদের বোনাস হিসেবে আপনাদের আরেকটা ইন্টারেস্টিং বিষয় বলি। তো আপনারা কি জানেন যে ভারত উপমহাদেশের সবচেয়ে ব্যয়বহুল একক প্রজেক্ট কোনটা? সেটাও কিন্তু এই পদ্মা ব্রিজের প্রজেক্ট। শুধুমাত্র এই ব্রিজ তৈরির বাজেট ধরা হয়েছে 4 বিলিয়ন US ডলার। আবার আপনারা জানেন যে কিছুদিন আগে ভারতের চন্দ্রয়ান 2 রকেট উৎক্ষেপণ করা হয়েছে, এর আগে 2008 সালে চন্দ্রয়ান 1 উৎক্ষেপণ করা হয়েছিল। তো পদ্মা সেতু তৈরিতে যে বাজেট ধরা হয়েছে, তা এ ধরনের প্রায় 10টা চন্দ্রয়ান প্রকল্পের বাজেটের সমান। এটা অবশ্যই ইসরোর জন্য একটা বড় সাফল্য, এত কম বাজেটে এত বড় প্রকল্পে সাফল্য পাওয়া আসলে অনেক গর্বের বিষয়। सो वीडियो यहाँ पे ख़त्म। और जैसे कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताई गई है कि जो उतना कॉस्ट क्यों लग रहा है वो जो स्टेडियम बनने में, और क्यों ऐसा है कि वहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर भी हो गया, वहाँ के एरिया की वजह से भी होती है कुछ कुछ चीज़ें, ज़्यादा बजट लगता है। और 2023 के अंदर जितना भी प्रोजेक्ट वहाँ पे ज़्यादातर वो कंप्लीट हो जाएगा। सो वसुंधरा एरिया प्रोजेक्ट हो गया आपका, ये नया पूर्वांचल स्मार्ट सिटी हो गया, और बाकी सारे जितना भी है जो रेलवे लिंक हो गया, मेट्रो स्टेशन हो गया, ये सारी चीज़ 2023 को हम लोग को कम्प्लीटली देखने को मिलेगा। सो ये बहुत ही बड़ी और बहुत ही एक गर्व की बात है कि आने वाले 2 साल में ये पूरा हिस्ट्री पलटने वाली चीज़ होने वाली है। सो बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन आप सबको, और बहुत ही लाजवाब बात और लाजवाब काम हो रहा है वहाँ पे, अभी भी काम चल रहा है। सो ये बहुत ही बड़ी बात है, एंड इस सिचुएशन में भी गवर्नमेंट स्टेबल होके काम कर रहा है। सो ये बिग प्लस पॉइंट बोलता हूँ मैं इसको। हालांकि हर चीज़ में साउथ एशिया में आगे निकल गया, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी इन द वर्ल्ड हो गया, वो सबसे तेज़ी से उभरने वाला देश हो गया। उसके बाद पर कैपिटल इनकम से लेके हर चीज़ में आगे बढ़ता जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, गारमेंट्स इंडस्ट्री, एंड स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री हो गया, आपको वुमेन एम्पावरमेंट हो गया, एजुकेशन सिस्टम हो गया, एंड जो स्पेस एजेंसी हो गया, ये सारे चीज़ वहाँ पे ये 10 साल के अंदर पूरा कम्प्लीटली इस्टेब्लिश किया गया कि एक फाउंडेशन बन गया। सो फाउंडेशन होना बहुत ही ज़रूरी रहती है, वो भी पक्की फाउंडेशन होंगे तो आगे बहुत लंबी समय तक हम लोग चल सकते हैं। सो ये एक जो अभी के गवर्नमेंट है उनने एक प्लेटफॉर्म बना दिया है कि हाँ भाई अभी हम लोग के पास है, आने वाले दिन में हम लोग किसी भी चीज़ के लिए अटेम्प्ट कर सकते हैं। जो चीज़ पहले नहीं था तो उसके लिए प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेगा, जगह बनाना पड़ेगा, तभी उभर सकते हैं।
कुछ रोप कुछ उगाने के लिए भी हम लोग जमीन पे जगह बनाना पड़ते हैं, मल लगाना पड़ते हैं, पानी लगाना पड़ते हैं, उसके बाद ही वो उगते हैं ना। तो यही बात है, अगर आपको वहाँ पे एक बार प्लेटफॉर्म बन जाए तो आपको उस चीज़ के काम करने की जरूरत नहीं, आप सीधा इस्टेब्लिश कर सकते हो कुछ भी करना। तो ये बहुत ही अच्छी काम किया है, ये 10 सालों में बहुत ही ऐसी चीज़ें बनी है कि बहुत सारे कंट्रीज में अभी तक नहीं बनी है। सो ये बहुत ही बड़ी बात है, आप लोग को गर्व होना चाहिए ऐसे चीज़ वहाँ पे हो रहे हैं। और जहाँ तक मेरा मानना है कि जितना भी प्रोजेक्ट बन रहा है वो उसमें सब लोगों का ही फायदा होने वाली है, क्योंकि एक तो इकोनॉमी भी होने वाली है और एक बहुत ही बड़ी चीज़ जो इम्पावरमेंट हो गया, जो लोगों का पावर्टी लाइन हो गया उसको तोड़ने के लिए बहुत सारे नौकरियां वहाँ से खुल जाएगी। सो ऐसे देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे जगह में बहुत सारे नौकरियां खुल रहे हैं। सो इसकी वजह से वो चीज़ को भी फुलफिल करेगा। सो आने वाले जनरेशन में हम लोग को अलग से बांग्लादेश देखने को मिलेगा। सो ये एक बहुत ही बड़ी बात है। और जैसे बताया कि जो इंडिया के जो अहमदाबाद क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है, जो 110 मिलियन में 1,10,000 कैपेसिटी वाला बन रहा है, उतने कम पैसे में उतना बड़ा बन रहा है, लेकिन वहाँ पे एक नया इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, क्यों इतना पैसा लग रहा है वो भी कम कैपेसिटी में। सो ये एक जगह की भी मैटर करती है, और दूसरी डिज़ाइन देखिए आप क्या डिज़ाइन थी। सो इसकी वजह से भी, हालांकि क्रिकेट स्टेडियम खाली क्रिकेट स्टेडियम नहीं बनेंगे, उनके अलावा जो प्रैक्टिस ग्राउंड हो गया, होटल हो गया, हॉस्पिटैलिटी हो गया, बहुत सारे ऐसे चीज़ वहाँ पे बनना जरूरी होती है, पार्किंग लॉट हो गया, हर एक चीज़ को ध्यान पे रख के बनाना पड़ता है। सो इसकी वजह से भी ज़्यादा कॉस्ट तो लग ही जाती है। सो ऑब्वियसली वहाँ पे इतने इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट बन रहा है। सो आने वाले दिन में आप सभी को एक नया चेहरा दिखाई देगा वहाँ पे, और एक नए उभरते सितारा हम लोग को दिख रहे हैं साउथ एशिया में। सो बहुत ही कंग्रेचुलेशन आप सभी को, ऐसे अच्छे से अच्छे होते जाए, लोगों को एजुकेशन अच्छे मिलती जाए, लोगों को नौकरियाँ मिले। हालांकि ज़्यादा पढ़ने के बाद मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जो हमारे यहाँ पे MBA BEd किया हुआ लड़का लोग भी, जो दोस्त लोग होते हैं वो लोग भी बहुत ही मजदूरी करते हैं, क्योंकि उन लोग को ऐसे प्लेटफॉर्म नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता कि बड़े बड़े जो जॉब्स होते हैं वहाँ पे जो करप्शन की इशू होती है, इसकी वजह से नहीं मिलता। एक चीज़ वहाँ पे वो सारे चीज़ नहीं है, जिसके काबिलियत है उसी हिसाब से वहाँ पे नौकरी मिलती है। ये सबसे बड़ी और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, अगर आप अगर उस लायक हो तो आपको वो चीज़ मिलना चाहिए। सो ये चीज़ है। हम लोग के यहाँ पे क्या होता है कि हम लोग का अगर आपने रिश्तेदार कोई बड़े ओहदे पे है तो उनकी फैमिली को जॉब मिलती है, ये जाहिर सी बात आप सभी को पता है। जो लोग मजदूरी करके भी मेहनत करके पढ़ते हैं, उसके बावजूद भी वो लोग को वो चीज़ नहीं मिलता, तो इसकी वजह से लोग एक तो डिमोटिवेट होते हैं इसकी वजह से, और दूसरी चीज़ मजदूरी करनी पड़ती है, मजबूरी होती है। सो ये चीज़ भी है। और देखा जाए तो स्मार्ट सिटी इंडिया में भी एक ढोलेरा स्मार्ट सिटी बन रहा है, और उम्मीद करता हूँ वो जल्द से जल्द ख़त्म हो। वैसे ही वहाँ पे फर्स्ट स्मार्ट सिटी बन रहा है जो पूर्वांचल में, उम्मीद करता हूँ ये भी बहुत ही बेमिसाल और बेलाजवाब हो, और जितना भी जो प्रोजेक्ट है बांग्लादेश के, बहुत ही अमेजिंग चीज़ें हम लोग को देखने को मिला है। पहले से जितना बार हम लोग ने वीडियो देखे है उतना बार मैंने कुछ चीज़ स्पेशल बोला है। सो ये वीडियो भी बहुत ही कमाल की थी, हालांकि पूरा डिटेल्स तो नहीं दिया गया कितना बजट है, क्या क्या चीज़ होने वाली है, लेकिन जितना भी अभी का जो इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, जैसे कि स्टेडियम हो गया, आइकोनिक टावर हो गया, ये सारी चीज़ वहाँ पर बनने वाली है। सो ये एक प्लस पॉइंट हो गया, और टूरिज्म के लिए बहुत ही अट्रैक्टिव प्लेस होने वाली है। इसकी वजह से तो लोग को नौकरियां मिल जाएगी, उसके बाद इकोनॉमी बूस्ट हो जाएगी, और ये सारी चीज़ थी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो के ऐसे कोई वीडियो आपके पास है तो सजेशन करना चाहते हो तो नीचे जाके कमेंट पे भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे करना है तो नीचे जाके आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके भी कर सकते हो। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, एक बहुत ही खुशखबरी आपको देने वाले हूँ बहुत जल्द। उम्मीद करता हूँ आप लोग वीडियो को देखते रहेंगे। सो एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ आपको मिलने वाली है। सो टिल द एंड खुश रहे, सुरक्षित रहे, और देखते रहे हमारे चैनल। जय हिंद, वंदे मातरम।